श्री कृष्ण कहते हैं, कौन जाने क्या पाप है और क्या पुण्य। इंसान को तो बस अपना कर्म ईमानदारी से करना चाहिए। सही वक्त का इंतजार मत करो, जो भी करो पूरे दिल से करो। भगवान तुम्हारे इरादे देखते हैं, नतीजे नहीं। अगर नीयत साफ हो तो हर मुश्किल रास्ता भी मंजिल बन जाता है। इसीलिए श्री कृष्ण कहते हैं, जो होना है वो होकर रहेगा। फिर चाहे तुम कितना भी डर लो, भाग लो या रो लो, समय आने पर वही होगा जो तुम्हारे भाग्य में लिखा है। इसलिए चिंता मत करो, कर्म करो, क्योंकि परिणाम की चिंता इंसान को कमजोर बनाती है और विश्वास उसे भगवान तक ले जाता है।